मेरे प्रिय भाई बंधु, रोगी व्यक्ति, मैं भी एक रोगी हूँ। रोगी रोगी का ही दर्द समझ सकता है और कोई क्या समझेगा। मैं सांस की दवाई बनाता हूँ, सबको बाँटता हूँ और अपनी मेहनत का फल मात्र 100 रुपये लेता हूँ। 100 रुपये में 25 दिन 30 दिन का खुराक होता है। जो सांस, दमा, खाँसी, जुखाम, नज़ला और पेट निकला हुआ हो, ये एक ही दवा है और इस दवा के द्वारा मैं इसका इलाज करता हूँ। जो भाई बंधु इस रोग से पीड़ित हो, जो सांस रोगों से पीड़ित हो, खांसते-खांसते परेशान हो, वो हमारे नंबर पर संपर्क करें और हमारी दवाई घर बैठे मँगाएँ। मेरा मोबाइल नंबर 88 26 21 40 49 है। धन्यवाद।